वैसे भी, मैं भी एक दिन चौंक गया था देख के। भाई यार ये है क्या? ऑफिस फैन चला रखा है, हाँ? फैन चल रहा है, सिटी फैन। हाँ, चलाओ। एक चला देना एक। आप उस पे लगाइए ना, रेफरेंट लेवल देखते हैं कंडेंसर पे। बढ़ेगा ही बढ़ेगा, है ना? बढ़ेगा। मैं तो यही कि ज़्यादा चलाएगा, सारा रेफ्रिजरेंट का इसमें चलाएगा। ये होता है। यार ये तो इवापोरेटर प्रेशर लो जा रहा बहुत, रेफ्रिजरेंट नहीं है इसमें। रेफरेंट नहीं है ना, और देख लो सारे पैरामीटर ले लो। ये सारा सिस्टम ट्रांसफ़र हो जा रहा है। ये 26 लो है, या इवापोरेटर 26 हो जा रहा है। बंद करें। क्या किया जाएगा इसको? इसको बोला